ढीला चलिए। ढीला चलिए गठन करो। चलो उठ जाओ। सो हेलो गाइस, आप मुझे जानते होगे आतिफ आर्म रेसलर। तो मेरे हाथ में इंजरी थी, मैं सर के पास आया था। बाजपुर में इनकी दुकान है। तो मेरी इंजरी थी हाथ में और थोड़ा सा कमर में दर्द था मेरे। तो सर ने सारा दूर कर दिया है वो। सर की इंजरी बहुत बड़ी निकालते हैं सर, आप इनके पास विजिट करिए। ठीक है, ओके, थैंक यू।